अस्सलाम वालेकुम, दिस इज वकास फ्रॉम टेक क्रेज। आज की इस वीडियो में भाई टेक्नो की तरफ से आने वाले एक काफी स्पेशल और आइकॉनिक किस्म के फोन को हम रिव्यू कर रहे हैं। ये है टेक्नो स्पार्क 30 प्रो और ये मोबाइल फोन भाई स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए बनाया गया है जिनको जरा स्टैंड आउट करने वाला डिजाइन चाहिए, जो दूर से दिखने में ही थोड़ा अलग फील हो। और बहुत कम ऐसी डिवाइसेज आती हैं जिनमें यूनिक डिजाइन और बहुत अच्छी स्पेसिफिकेशंस के साथ साथ प्राइस भी काफी मुनासिब हो। जी हाँ, इस मोबाइल फोन की प्राइस होने वाली है 46,000 रुपीज और इस बजट के अंदर भाई ये मोबाइल फोन काफी कमाल की स्पेसिफिकेशंस ऑफर कर रहा है। क्विकली इसको अनबॉक्स करके देख लेते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कर लीजिएगा। ओके जी, तो ये है काफी स्पेशल किस्म का ट्रांसफॉर्मर थीम्ड बॉक्स टेक्नो स्पार्क 30 प्रो यहाँ पर मेंशन किया गया है और यहाँ पे दरमियान में आपको एक मेटालिक शेप के अंदर ट्रांसफॉर्मर लोगो मिल रहा है। अभी 3D किस्म की वाइब है बॉक्स की। वो जिस तरह से हमने इसको राइट साइड से ओपन करना है भाई, और यहाँ पर आपको ये एक पूरी लाइनअप मिल रही है ट्रांसफॉर्मर कैरेक्टर्स की और भाई काफी कूल लुक दे रहा है। उसके बाद हमें सबसे ऊपर मिल जाती है एक लिड। इसको हम जैसे ही बाहर निकालते हैं तो अंदर एक केस दिया गया है सबसे पहले, और ये काफी स्पेशल किस्म का केस है भाई। ऐसा आपको नॉर्मली मार्केट के अंदर भी काफी एक्सपेंसिव मिल रहा होता है और ये आपको फोन के साथ ही मिल रहा है। उसके बाद एक ये वारंटी टाइप की कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। मजीद बॉक्स के अंदर मिलती है डिवाइस, और डिवाइस को मैं क्विकली टर्न ऑन करके साइड पे रख देता हूं और बाकी एक्सेसरीज को एक नजर देख लेते हैं। अब भाई क्योंकि ये एक नॉन कन्वेंशनल बॉक्स है तो आपको बाकी एक्सेसरीज के लिए नीचे एक स्लाइडर मिल रहा है। इसको जैसे ही आप बाहर निकालेंगे तो सबसे पहले एक 33 वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता है बॉक्स के अंदर। उसके बाद एक टाइप सी वाली चार्जिंग केबल यहीं पर साथ में मिल जाती है और यही कुछ चीजें हैं भाई बॉक्स के अंदर। इन चीजों को साइड पे करके फोन की तरफ आते हैं। ओके जी, तो ये है इस मोबाइल फोन का डिजाइन और भाई नो डाउट ये मोबाइल फोन काफी अलग किस्म के लुक के साथ आता है। ये मोबाइल फोन खास तौर पर उन लोगों को बहुत पसंद आने वाला है जो कॉमिक लवर्स हैं या स्पेसिफिकली जो ट्रांसफॉर्मर सीरीज के फैंस हैं। वो इस फोन को बहुत ज्यादा पसंद करेंगे क्योंकि भाई काफी कलरफुल डिजाइन है इस फोन का, काफी वाइब्रेंट लुक आती है और स्टैंड आउट करेगा। जैसे ही आप किसी गैदरिंग में इस फोन को लेकर जाएंगे हर बंदा इसको नोटिस करने वाला है। खास तौर पर इसके साथ ये जो केस आता है ना, मैं आपको लगा कर भी दिखा देता हूँ। केस लगाने के बाद इसकी लुक थोड़ी और इनहांस हो जाती है क्योंकि केस के ऊपर आपको ये ब्लू साइड्स मिल रही हैं और ये ट्रांसपेरेंट केस है। डेफिनेटली कुछ इस तरह की लुक ये मोबाइल फोन आपको दे देगा। बिल्कुल फ्लैट साइड्स इस फोन में मिल जाती हैं, फ्लैट बैक मिल जाती है और बैक साइड पे एक ग्लास फिनिश दी गई है। और जैसे आप इसको थोड़ा राइट लेफ्ट मूव करेंगे तो अंदर कुछ टेक्सचर्स भी हैं जिनको आप यहाँ पर देख सकती हैं। ओवरऑल भाई इस फोन के अंदर फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो राइट साइड पर फ्लैट साइड्स के अंदर यहाँ पर आपको पावर बटन और वॉल्यूम कीज मिल जाती हैं। ऊपर की साइड पे एक एक्सटर्नल स्पीकर मिलता है। जी हाँ, इस फोन में स्टीरियो स्पीकर्स होने वाले हैं। लेफ्ट साइड पे मिलती है सिम ट्रे और ये एक डेडिकेटेड सिम स्लॉट है, यानी इसमें आप 2 सिम कार्ड्स और एक मेमोरी कार्ड एट द सेम टाइम लगा पाएंगे। और नीचे की साइड पे आपको चार्जिंग पोर्ट मिलती है, माइक्रोफोन मिलता है, एक हेडफोन जैक मिलता है और साथ एक मेन स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। ये कुछ फिजिकल ओवरव्यू है इस फोन का। और दोबारा से अगर आप इस फोन के लुक्स के ऊपर एक नजर डालती हैं तो कुछ इस तरह का एक स्पेशल एडिशन फोन आपको टेक्नो की तरफ से मिल रहा है, टेक्नो स्पार्क 30 प्रो। अभी इसके हम डिस्प्ले की तरफ चलते हैं भाई। इस फोन में 6.78 इंचेस का एमुलेट डिस्प्ले मिल जाता है और इसमें भी कोई मेजर कॉम्प्रोमाइज नहीं मिल रहा भाई। एमुलेट डिस्प्ले है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर की सपोर्ट भी मिल जाती है तो काफी क्विकली काम करता है। मुझे काफी तेज एनरोलमेंट मिली और कोई भी किसी किस्म का लैग इसमें नहीं मिलता। इसके साथ साथ ये डिस्प्ले 1080p प्लस की रेजोल्यूशन के साथ आता है और आपको बेजल एक्सपीरियंस भी ठीक मिलता है। मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत अल्ट्रा थिन बेजल्स हैं, लेकिन कुछ इस तरह का आपको इस फोन के अंदर डिस्प्ले मिल रहा है। यहाँ पर आप देख ही रहे हैं भाई, आपको इंडोर आउटडोर ब्राइटनेस को लेकर प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि एमुलेट डिस्प्ले है भाई और आप सब लोगों की प्रेफरेंस है। और 46,000 की प्राइस के अंदर ये एमुलेट डिस्प्ले और इसके अंदर खास तौर पर जो चिपसेट लगाया गया है, आगे चल के बताता हूँ, उस लिहाज से मेरे ख्याल में काफी अच्छी प्राइस है। इस फोन के अंदर आपको मिल रहा है iOS 14.5, ये टेक्नो का लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है और एंड्रॉइड वर्जन 14.0 आपको मिल रहा है इस फोन के अंदर आउट ऑफ द बॉक्स। और भाई ट्रांसफॉर्मर एडिशन फोन है तो इसके अंदर स्किन भी ये ट्रांसफॉर्मर एडिशन लगाई गई है और ये भी अपने आप में एक कूल लुक दे देती है। इसके अलावा इस फोन में 8 GB की रैम है और ये एक्सपेंडेबल रैम है, आप मजीद 8 GB तक एक्सपेंड भी कर सकते हो सॉफ्टवेयर के थ्रू। और 128 GB की स्टोरेज मिलती है। यहाँ पर भाई 256 GB हो जाती तो क्या ही बात थी। लेकिन प्रोसेसर आपको अच्छा मिल रहा है भाई। इस मोबाइल फोन के अंदर आता है मीडियाटेक का Helio G100 चिपसेट। ये वही प्रोसेसर है जो कि आपको 70,000 रुपए तक की डिवाइसेस के अंदर आजकल मिल रहा है
और हर ब्रांड ही भाई इसी प्रोसेसर को डाल रहा है फोन्स के अंदर, क्योंकि ये चिपसेट एक बजट सेगमेंट के अंदर या मिड रेंज सेगमेंट के अंदर काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे देता है। PUBG पर इस चिपसेट के आप बहुत आसानी से 40 FPS ले सकते हैं और कैमरा के अंदर भी ये काफी बेनिफिशियल होता है। एंड्रो पर भी 4.5 लाख तक का स्कोर बहुत आसानी से दे देता है। रियर साइड पे 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है और साथ एक डेप्थ सेंसर लगाया गया है। फ्रंट साइड पे 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। अगर कैमरा क्वालिटी की बात करें तो कुछ इस टाइप की फोटोज आप इस फोन के साथ कैप्चर कर पाएंगे। यहाँ पर ये रैंडम फोटोज हैं, इंडोर आउटडोर, रियर कैमरा के साथ फ्रंट कैमरा के साथ कुछ फोटोज हैं। इनको देखकर आप एक इनिशियल आइडिया ले पाएंगे कि कुछ इस तरह की क्वालिटी आपको इस फोन के अंदर मिलेगी। और डेफिनेटली भाई फोटोज ठीक हैं, अच्छी फोटोज निकल कर आ रही हैं। फोन के अंदर भाई आप 2K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और भाई वीडियो के अंदर आपको यहाँ पर स्टेबलाइजेशन भी मिल जाती है। Helio G100 भाई वीडियो के लिए काफी कुछ बेहतर फंक्शनैलिटीज लेकर आता है, जैसा कि इसके अंदर आपको ये 2K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल रहा है और इसी के अंदर आपको भाई स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है और ओवरऑल 1080 60 का ऑप्शन भी दिया गया है। फ्रंट साइड पर भी सिमिलर स्पेसिफिकेशंस आपको मिल जाती हैं और कुछ इस तरह की फुटेजेस आप इस फोन के साथ रिकॉर्ड कर पाएंगे। और सेल्फीज के अंदर आपको इसमें फ्रंट फ्लैश भी मिल जाती है और इसके अंदर आपको 3 लेवल्स मिलते हैं, यानी आप इसको डिम मोड पर चला सकते हैं, ब्राइट मोड पर भी चला सकते हैं और तीसरे लेवल पर ये कुछ इस तरह से अल्ट्रा ब्राइट हो जाती है। इस फोन के अंदर 5000 mAh की बैटरी है और साथ 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। ड्यूअल स्पीकर्स भी आपको इस फोन में मिल जाते हैं और 46,000 की प्राइस के अंदर मैं आपको अगेन यही कहूंगा कि इसमें खास तौर पर जो चिपसेट मिल रहा है ना, वो इस प्राइस के अंदर काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे देगा। सिर्फ स्टोरेज के अंदर हल्का सा कॉम्प्रोमाइज है, इसके अलावा आपको किसी भी चीज में इस फोन में कॉम्प्रोमाइज नहीं मिलता। प्राइस अच्छी है, स्टोरेज भी आप बढ़ा सकते हैं, मेमोरी कार्ड स्लॉट आपको मिल जाती है। आपकी क्या थॉट्स हैं इस फोन के डिजाइन के बारे में, परफॉर्मेंस के बारे में, ओवरऑल आपको ये फोन कैसा लगा, कमेंट्स में लाजमी से बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी से कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अल्लाह हाफिज़।